दोस्तों मेरे पास ये कैक्टस का पेड़ है, मतलब नकली का, जो कि हमारी ऑडियो को रिकॉर्ड करके दिखाता है, बजाता है। तो उसमें ये चार्जिंग जैक टूट गया था, तो हम इसमें देसी जुगाड़ फिट करेंगे। तो वो कैसे फिट करेंगे वो मैं आप बताऊंगा आज आपको। तो इसमें जो प्रिंट थे वो भी टूट गए थे, इसलिए हम इस जैक को दोबारा फिट नहीं कर सकते। तो हमने ऐसी एक यूएसबी लीड ली, जिसके आगे से हमने उसका जो जैक होता है वो काट दिया, और इसको हम उसके पॉइंट पे लगा देंगे, चार्जिंग पॉइंट पे। तो वो पॉइंट क्या है, एक जगह दोस्तों निगेटिव लिखा है जहाँ पे सफेद वायर लगेगी, और दोस्तों जो दूसरी रेड वायर है वो हमें रेजिस्टेंस पे लगानी है, जो कि इसका पॉजिटिव रहेगा। देख सकते हो, आपको एक रेजिस्टेंस दिख रही होगी, वहाँ पे गोल्डन सी खाली जगह दिख रही है। तो इस जगह पे हम ये जोड़ देंगे। पहले निगेटिव को जोड़ देते हैं, निगेटिव काली वायर में लग जाएगा जहाँ पे बैटरी की काली वायर है, और दूसरा पॉजिटिव मैंने दिखाई दिया कहाँ लगाना है। दोस्तों इसमें एक काम और अधूरा रह गया था, तो मैं वो बता देता हूँ। ये जो प्रिंट था, यहाँ पे जो नेगेटिव था वो नेगेटिव इस प्रिंट पे भी जा रहा है, तो ये हमने जॉइंट नहीं करा है, इसकी वजह से ये चल नहीं रहा है। तो हम इसे भी जॉइंट कर लेते हैं। तो दोस्तों देसी सिस्टम हमारा कामयाब हो गया, और ये हमारा देख सकते हो, जैसे ही मैं इसे यहाँ लगा रहा हूँ इसमें, और ये हमारा चार्ज पे लग जा रहा है। तो दोस्तों आप घर में भी ऐसे कर सकते हो। तो ये पूरी तरीके से ठीक हो चुका है, और आप इसे देख सकते हो, मैंने इसे सब कुछ फिट कर लिया है, और ये बज भी रहा है, और ये चार्ज पे भी लग रहा है। ये चार्ज पे लग चुका है, लाइट जल चुकी है। आपको दिखाता हूँ, दिख नहीं रहा। चलो।